हेलो फ्रेंड्स, ये हायर की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। इसमें FA एरर कोड आता है और इस दौरान वॉशिंग मशीन कोई वर्क नहीं करेगी, ना स्पिन चलेगा ना ही वॉश चलेगा। और इसके अंदर जो एरर है वो प्रेशर स्विच बॉल की वजह से आता है। या तो प्रेशर स्विच ख़राब होगा या उसमें वायरिंग में शोरा होगा या उसकी पाइप कटी हो सकती है। मोस्टली ये एरर जो आता है सिर्फ़ और सिर्फ प्रेशर स्विच बॉल की वजह से ही आता है। तो इसमें अपन मैकेनिक को दिखाएं और हो जाएगा ये इसी से।